अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स वेलकम टू माय चैनल ग्रोइंग ग्रीन आज जिस मौजू पे हम बात करेंगे वो है मनी प्लांट अगर बात की जाए बेलों की तो बोगन बेलिया के बाद सबसे ज़्यादा पसंदीदगी की सनत जो है वो मनी प्लांट को ही मिलती है किसी भी घर में अगर थोड़ी सी भी बागवानी का शौक़ हो तो मनी प्लांट आपको वहाँ ज़रूर मिल जाएगी मनी प्लांट जो है बड़े आसानी से गमलों में ग्रो कर जाती है एक मिथ मशहूर है इसके बारे में कि अगर आप इसे कहीं से चोरी करके यानी कि खामोशी से किसी के घर से उतार के लगाएं तो ये बहुत इसकी नशो नुमा होती है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है मैंने ख़ुद ख़रीदारी की हुई है इसकी और इसको अपने घर में 12-13 साल से मैंने लगा के ग्रो कर रहा हूँ और आगे से आगे गमले बढ़ा रहा हूँ और इसकी बहुत अच्छी नशोनुमा होती है मेरा ये जो पौधा आप देख रहे हैं ये धूप में रहने की वजह से कुछ ख़राब हो गया है इसको मनी प्लांट को शेडी एक जगह चाहिए होती है यानी कि आप शेड के नीचे ऐसी जगह पर रखे जाएगा सुबह की नरम धूप आए या शाम के टाइम की धूप इसमें आपको मैसर हो तो काफ़ी है बहुत ज़्यादा धूप इसको नहीं चाहिए होती हालांकि आजकल बरसात का मौसम है लेकिन उसके बावजूद जितनी भी धूप आती है इसमें इसके पत्ते आप देख रहे हैं कि गल सड़ जाते हैं तो ये एक नाज़ुक पौधा है जो ग्रो भी बड़े अच्छे तरीके से करता है और डैमेज भी बड़े आसानी से हो जाता है थोड़ी सी देखभाल की ज़रूरत होती है तो ये बहुत अच्छे तरीके से ग्रो कर जाता है मनी प्लांट जो हमारे यहाँ पे मनी प्लांट जिसको कहा जाता है पूरी दुनिया में उसको गोल्डन पोथोस के नाम से जाना जाता है गोल्डन पोथोस इसका नाम है और ये मुख्तु किस्म की ये आप पत्ते देख रहे हैं इन वेराइटीज़ में ये अवेलेबल होता है जबकि असल मनी प्लांट जो है वो ये नहीं होता पूरी दुनिया में मनी प्लांट के नाम से जो पौधा मशहूर है उसकी ये तस्वीर आपके सामने मैं शेयर कर रहा हूँ ये मैंने एक वेबसाइट से हासिल की है और इसकी ग्रोथ का जहाँ तक आलम है वो ये है कि एक बड़े पॉट के साथ मैंने एक छोटा पॉट खाली पड़ा हुआ था तो वहाँ जैसे ही ये पहुँची है अपनी बढ़ने के साथ साथ तो बरसात के मौसम में चूंकि इसकी ग्रोथ बड़ी बेहतरीन हो रही है तो उसने वहाँ पर भी अपनी जड़ें जो हैं वो खाली मिट्टी देख के उसमें अपनी जड़ें जो है स्टार्ट कर दी हुई हैं ग्रो करना तो इसका बेहतरीन हल ये है कि अगर इस तरह से हो तो आपको फ़र्दर कुछ करने की ज़रूरत नहीं सिर्फ पीछे से स्टेम काट दें भी बड़ा बेहतरीन भी तैयार हो जाता है इसके साथ साथ मैं आपको बॉटल में इसको ग्रो करने का तरीकाकार बताता हूँ मैंने ये एक शाख सेलेक्ट की है एक स्टेम एक सिलेक्ट की है तकरीबन एक नॉर्मल बॉटल में डालने के लिए मैंने तकरीबन डेढ़ फिट तक का एक स्टेम जो है वो सिलेक्ट की है यानी कि अठारह इंच तक जो है ये है एक स्टेम तो जहाँ तक अब बोतल की डेप्थ होती है यानी कि गहराई जो बोतल की है वो तकरीबन मेरी 12 इंच के करीब है या उससे थोड़ा कम है तो मैं उसकी जितनी डेप्थ है वहाँ तक के पत्ते जो है मैं या इसके स्टेम के ऊपर से हटा लूँगा लेकिन ये जो साथ में ब्राउन कलर की जो जड़ टाइप इस निकली होती है जिसकी तरह मैं ये आपको दिखा रहा हूँ इसको आपने कद ख़त्म नहीं करना अब बोतल में डालने से पहले इसे डाइगनल यानी कि टेढ़ा करके थोड़ा सा काट लें काट के फिर ये मेरे पास एक स्क... स्क्रैप में एक बोतल मेरे पास अवेलेबल थी इसके ऊपर थोड़ा सा आर्ट वर्क किया है हमने ताकि ये प्रेजेंटेशन अच्छी हो जाए तो इसमें पानी डाल के इस बोतल को आप कहीं पे भी अपने घर में रख सकते हैं जैसे कि आप ड्राइंग रूम में लिविंग एरिया में या फिर उसके अलावा पाथवेज़ में अगर आप बड़े आराम से साइड की किसी भी दीवार के ऊपर आप इसे हैंग कर सकते हैं और ये बड़ी ख़ूबसूरत लगती हैं तो ये कुछ अरसे के बाद इसमें ये जो स्टैम्स मैंने आपको बताई हैं कि इसमें जो पत्तों के साथ साथ जड़ें होती हैं ये बढ़ना शुरू हो जाती हैं बिल्कुल जैसे ज़मीन के अंदर ग्रो करती हैं इसी तरह से ये पानी के अंदर भी ग्रो करना शुरू कर देती हैं तो आप कुछ अरसे के बाद इसको किसी पॉट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं ये बड़े आसानी से पॉट में ट्रांसफ़र हो जाएगी इसका प्रोसीजर मैं आप इसी वीडियो में आपके साथ शेयर करता हूँ मेरे पास एक पहले से तैयारशुदा एक बोतल में मेरे पास प्लांट था और मैं उसे अब एक दूसरे पॉट में जो कि मैंने एक मनी प्लांट का इसमें बेल लगाई हुई है लेकिन मेरे पास इसमें स्पेस है और ये हैंगिंग स्टाइल में जो कि मैंने रखी हुई है तो ये इसमें तीन से चार स्टेम्स भी अगर और मैं लगा लेता हूँ तीन से चार यानी कि शाखे में और इसमें मनी प्लांट के लगा लेता हूँ तो इन्होंने ग्रोथ इतनी करनी होती है कि पत्ते इनके जो ग्रीन रहते हैं लेकिन ये बहुत ज़्यादा आगे नहीं फैलते तो ये छोटे गमले में मैंने तीन से चार स्टेम्स जो हैं इसमें डाल रहा हूँ आप अब इसमें देखेंगे कि जहाँ पर एंड है वहाँ पर ये काली हो चुकी हुई हैं उसको आप काटना चाहें तो काट लें और इसके लिए स्पेस बनाएं गमले के अंदर मट्टी को आप एक साइड पे करके तो जो ब्लैक साइड है इसकी आप काटना चाहें तो काट दें नहीं काटना चाहिए तो ज़मीन के अंदर ये भी फ्लरिश ही करेगी ये इसको डैमेज नहीं करेगी अब इन शाखों को आप मट्टी के अंदर इतना दबाएँ कि मट्टी इसकी जड़ से तकरीबन आधी इंच ऊपर तक मिट्टी इसके आ जाए यानी कि एक तो जो ब्रांच है वो भी नीचे चली जाए उसके अलावा जड़ जो है आधा इंच मिट्टी के अंदर हो उसको डालने के बाद आप इसको प्रेस करें इसकी डायरेक्शन का ख़ास तौर पर ख़्याल रखें डायरेक्शन जिस साइड पे जैसे मैंने इसको हैंग करना है तो उसकी मैं पहले सी डायरेक्शन इसकी सेट कर दूंगा अवल तो ये पौधों को आप बड़े आराम से जिस तरफ चाहें मोल्ड कर सकते हैं लेकिन पहले से केयर कर लीजिए तो ज़्यादा बेहतर है इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है पानी देने का पानी आप दीजिए लेकिन इतना दीजिए एब्जॉर्ब हो जाए तो इस तरह से आप एक से कई एक मनी प्लांट के पौधे अपने घर में बना सकते हैं आज की वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया कि मनी प्लांट को किस तरह से बोतल में और नए पॉट्स में आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं आज की वीडियो के लिए बस इतना ही मिलेंगे इन शाल नए सब्जेक्ट के साथ नई वीडियो में वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए तब तक के लिए इजाज़त दीजिए दुआओं में याद रखिए और दुआएं से अल्लाह निगबान